गाइस बहुत लोगों का जो लैपटॉप होता है वो काम करना बंद कर देता है, बहुत धीमा चलता है, प्रोसेसिंग में ही बहुत टाइम ले लेता है, आपका बहुत टाइम बर्बाद करता है। तो उसमें रैम कैसे अपडेट करेंगे? अगर आप सर्विस सेंटर जाएँगे तो आपको पैसे लगेंगे, तो आप घर में ही बहुत ही अच्छे तरीके से, चाहे आपका कोई भी लैपटॉप हो, बहुत अच्छे तरीके से अपग्रेड कर सकते हैं। घर में आप जो है वो एसएसडी लगा सकते हैं, कौन सी एसएसडी लगाना है, क्या करना है, वो पूरी वीडियो फुल इन्फॉर्मेशन में छोटी सी वीडियो है, वो मैंने कमेंट बॉक्स में पिन कर दी, आप वहाँ से जाकर देख लीजिए, आपकी सारी की सारी परेशानी जो है यहाँ से दूर हो जाएँगी।